आप इस इंसान को तो जानते ही होंगे, इनका नाम है आदित्य अरब। ये चाइना के रहने वाले व्यक्ति हैं, एक बहुत बड़े अरबपति हैं। इनका कुल वर्थ 17,000 करोड़ रुपया। इन्होंने रिकॉर्ड बना दिया इंडिया में। हाल में ही टेस्ला का जो साइबर ट्रक होता है उन्होंने रजिस्टर करके इंडिया में मंगाया है। हालांकि अभी तक इंडिया में किसी के पास साइबर ट्रक नहीं है। हाँ, कुछ दिन पहले संजय सेठ ने इसे मंगाया था, बस उन्होंने रजिस्टर नहीं करवाया था। कुछ दिन यूज करके उसे फिर वापस कर दिया गया था। लेकिन आदित्य अरब ने इन्हें बाई किया है, जिनको कुल पड़ा है 1.80 करोड़ रुपए का एक ट्रक मिला है। हालांकि अभी तक किसी ने भी इंडिया में बाई इसे नहीं किया है।